दोस्तों इसका नाम है सुपर लुब्रिकेंट। इसका काम है दरवाज़ा के रबड़ में मारा जाता है। ये स्प्रे एक केमिकल होता है। ये जैसे दरवाज़ा के रबड़ हो गया, कहीं भी बूट रबड़ कहीं भी मारने से रबड़ में जो है चिपचिपापन आ जाता है। जैसे दरवाज़ा में इसे ज़्यादा यूज किया जाता है। देखिए हम दरवाज़ा में यूज करके आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, देखिए। यहाँ पर भी दोस्तों मार दीजिए ताकि शीशा चढ़ने में आसानी हो जाए। शीशा एकदम देखिए कितना आसानी से चढ़ रहा है, उतर रहा है, आवाज़ नहीं करेगा इसको मारने से। देखिए कितनी आराम से शीशा चढ़ रहा है। ये लुब्रिकेंट है, इसको मारने से और जो है दरवाजे के जो रबड़ है वो फूल जाता है और दरवाज़ा बंद कर देंगे तो चपक जाएगा। और दरवाज़ा जब गाड़ी रोड पे चलेगी तो दरवाजे में से आवाज़ नहीं आएगा। इसीलिए एक केमिकल का उपयोग किया जाता है दरवाजे का रबड़ में। इसका नाम है सुपर लुब्रिकेंट दोस्तों। इसको 4 व्हील गाड़ी में सभी दरवाज़ों में मारना अनिवार्य है।